दोस्तों नमस्कार, मैं रामदेव ध्रुवे और आप देख रहे हो हमारे यूट्यूब चैनल आरडी ब्लॉगर। सो फ्रेंड, आज की एक नई वीडियो में स्वागत है आप सबका। और हम लोग जा रहे हैं, हमारे जसपुर ज़िला में पड़ता है बगीचा, और बगीचा से कुछ ही दूर में है एक वाटरफॉल जिसका नाम है राजपुरी वाटरफॉल। तो दोस्तों ये देखिए, हमारे साथ दोस्त लोग जा रहे हैं। ये बाबूलाल है और पीछे करम ध्रुवे और यासक ध्रुवे, और हम तीनों का सगा है ये, ठीक। और चलो चलते हैं और दिखाएंगे आप लोगों को, और घुसेंगे अभी मऊहाडीह भी। और इंटरेस्ट होने वाला है, ब्लॉग शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। चलो ठीक है। तो बताइए करम ध्रुवे जी, अभी कहाँ जाना है? अभी हम बगीचा जाएंगे। अभी कहाँ है? मऊहाडीह में है, और जाएंगे बगीचा की ओर, और बगीचा का सिटी मस्त दिखाएंगे, ठीक है। और इनके ही साथ में घूमते हैं और दिखाते होंगे आप लोगों को भी, ठीक है। और बहुत ही अच्छा होने वाला था। अभी जो जीते हैं यहाँ के सरपंच, उन्हीं के घर में हम आए हुए हैं, और ब्लॉग यूट्यूबर भी हैं देखिए साथ में। और अभी महादेव डाँड़ जाएंगे, उसके बाद बगीचा जाएंगे, वहाँ का कुछ सिटी का व्यू दिखाएंगे। और अच्छा लगे तो लाइक कीजिए। तो चलते हैं, ये देखिए बैठेंगे अभी, ठीक। अब रोड की सीन दिखाते हैं, लेट्स गो। अभी जा रहे हैं, 3 हैं, ये अपना साड़ू जी है। अब इंटरेस्ट होने वाला है, बगीचा पहुंचने वाले हैं। और देखिए, वाह वाह क्या सीन है। और इधर का सीन दिखा दूं, वाह इधर से देखिए पहाड़ दिख रहा होगा इधर, ठीक। ये देखिए, मैं सिटी दिखा रहा हूँ आप लोगों को। ये तहसील, ठीक, ये तहसील है बगीचा का, ठीक। और रोड का सीन दिखा रहा हूँ और सिटी भी दिखा रहा हूँ। ये देखिए अपना दोस्त लोग जा रहे हैं आगे आगे, और पीछे पीछे हम हैं। देखिए वो भी 3 हैं, हम भी 3 हैं, तो एडजस्ट करना पड़ता है। ये अमरीकापुर रोड जाएगी, ये चौक है। हम लोग अभी निकलेंगे बगीचा की ओर, ठीक। चलते रहेंगे और दिखाते रहेंगे। देखिए आगे में कुछ पहाड़ दिख रहा होगा, बहुत ही अच्छा दिख रहा है। देखिए पहुंच ही चुके हैं। ये देखिए कुछ इस तरह पुल है, और सीन बहुत ही अच्छा होने वाला है। देखिए ये सिटी हम लोग पहुंच चुके हैं मेन जगह पे, और दिखाएंगे आगे, व्यू अच्छा होने वाला है। ये सिटी देखिए बगीचा का, कैसे भाई? भारतीय स्टेट बैंक पहुंच चुके हैं हम लोग। तो ये देखिए ये रौनी रोड निकल रहे हैं हम लोग, और देखिए आगे का भी। और ये देखिए पानी की टंकी, ये अच्छा स्थल है पानी का, यहाँ पे खेती उती करते हैं। और हम लोग अभी जा रहे हैं राजपुरी, तो दिखाएंगे वहाँ वाटरफॉल आप लोगों को। और देखिए आगे दिख रहा होगा पहाड़, बहुत ही अच्छा व्यू लग रहा है हम लोगों को। तो मैं तो कभी गया ही नहीं हूँ, चलो तो दिखाएंगे और देखेंगे, साथ में लेके जा रहे हैं, ठीक है। और बढ़िया होने वाला है, कंटिन्यू ब्लॉग में बने रहें। और हरा भरा दिख रहा होगा अभी भी, और हमारे पत्थल गांव साइड में ऐसा देखने को नहीं मिलता है, ठीक। पहाड़ का व्यू, ये देखिए अचानक मोड़, अचानक मोड़, ये देखिए यहाँ पे। और इस जगह ऐसा मोड़ पे थोड़ा
बाइक वाले भाई अपना सुरक्षित लेके चलें भाई, अपना जान हथेली पे है। और ये राजपुरी हम लोग पहुंच ही गए हैं। ये देखिए ये वाटरफॉल, बहुत ही अच्छा वाटरफॉल। वाव, पहुंच गए हैं भाई हम लोग। दिखा दो सीन आगे का। वाह वाह, पहली बार घुसा हूँ। बहुत ही अच्छा व्यू। वाव, क्या सीन है। ये देखिए, और यहाँ पे मंदिर भी है। ये देखिए, हम लोग अभी सीढ़ी चढ़ेंगे और वाटरफॉल की तरफ जाएंगे। ठीक, ये देखिए सामने ही वाटरफॉल। वाह वाह, बहुत ही अच्छा। तो रियल कैमरा से दिखा रहा हूँ आप लोगों को सामने से। ये देखिए, रियल कैमरा से दिखा रहा हूँ आप लोगों को सामने का व्यू। और बहुत ही अच्छा देखिए। और अभी उधर चिल्ला रहे हैं तो बंद होने को जा रहा है और हम लोग चलो चलते हैं। ठीक, यहाँ पे पिकनिक स्पॉट माना जाता है और देखिए बहुत ही खूबसूरत जगह है। ये देखिए, वाटरफॉल तरफ से आते हो तो ऐसा देखने को मिलेगा आप लोगों को। और इधर हम लोग बाइक खड़े किए हैं और जाएंगे इधर, ठीक, बगीचा की ओर। ये देखिए, हमारे दोस्त लोग चढ़ चुके हैं और देख रहे हैं उधर का व्यू। ये देखिए, पूरा नक्शा दिख रहा होगा वाटरफॉल का। और ये देखिए, बहुत ही अच्छा व्यवस्था यहाँ पे बनाया गया है, बैठ के आराम से बात उत कर सकें। और भाई घूमने का जगह है, पिकनिक स्पॉट है, बहुत ही अच्छा है। ये देखिए, ये देखिए, बहुत ही अच्छा व्यवस्था यहाँ पे बैठने उठने के लिए। देखिए, और यहाँ पिकनिक स्पॉट मस्त। कहीं बगीचा से लेके आए समोसा, भजिया और बड़ा, ये सब लेके आए और यहाँ पे खाएं और यहाँ घूमें और देखें बढ़िया ही वाटरफॉल। देखिए, इधर शौचालय भी है, बहुत ही अच्छा व्यवस्था। देखिए, पुरुष के लिए अलग और महिला के लिए अलग। ठीक, देख रहे हैं, देखिए बहुत ही अच्छा लग रहा है यहाँ पे और हमें और इंटरेस्ट लगा हम लोगों को। अगर आप लोग आना चाहो तो आ सकते हैं। यहाँ पे पिकनिक स्पॉट है और मस्त खाना पीना बनाए यहाँ पे और खा पी के जाएँ। ठीक, और बहुत ही अच्छा लगा हम लोगों को। तो वहीं पे इस वीडियो को एंड करते हैं। वंदे मातरम, जय हिंद, जय छत्तीसगढ़। दोस्तों, ये देखिए, ऐसा गंदगी फैलाई जा रही है ऐसे जगह पे, इसको रोक किया जाए और अपना अपना व्यवस्था लेके आए रहें और खाए पिए और साथ में ले जाएं और कचरे डब्बा में डाल दें।